بسم الله الرحمن الرحيم باب امور الايمان وقول الله عز وجل ليس البر ان تبلوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله الى قوله المتقون قد افلح المؤمنون الايه امام بخاری علیہ الرحمت و رضوان اس باب میں امور ایمان کا ذکر کر رہے ہیں۔ امور ایمان سے مراد وہ تمام طاعات اور عبادات ہیں جن کی بنا پر ایمان کامل ہو جاتا ہے، مثلا نماز پڑھنا، کمزوروں پر مہربانی کرنا، کسی کو تکلیف نہ پہنچانا، اپنے بڑوں کی عزت کرنا، چھوٹوں پر شفقت کرنا، غریبوں کا خیال رکھنا، پیسے والا ہے زکوٰۃ دے سکتا ہے تو غریبوں کو زکوٰۃ دینا، اور مصارف صدقات میں صدقات کو خرچ کرنا، یہ سب کہ سب وہ امور ہیں جن کی بنا پر انسان کا ایمان کامل ہو جاتا ہے۔ یہ تو ہم نے اپنے مذہب اور اپنے مشرب کے لحاظ سے تشریح کر دی، ورنہ امام بخاری علیہ الرحمت و رضوان اپنے مذہب کے لحاظ سے ان کا مقصد یہ ہے، وہ یہ بتانا چاہتے ہیں امور ایمان میں اس طرح کی احادیث اور اس طرح کے ابواب پیش کرنا چاہتے ہیں جن سے یہ معلوم ہوگا کہ یہ اعمال اور یہ طاعات، یہ عبادات، یہ ایمان کا حصہ ہیں۔ تو چونکہ ان کا یہی نظریہ ہے، شوافے کا یہی خیال ہے کہ طاعات ایمان کا حصہ ہیں، اس لیے اعمال صالحہ کے گھٹنے بڑھنے سے ان کے نزدیک ایمان گھٹتا بڑھتا بھی ہے، اور اعمال صالحہ ان کے نزدیک ایمان کا جز ہیں۔ تو اس مقصود کو بیان کرنے کے لیے امام بخاری علیہ الرحمت و رضوان امور ایمان کا باب باندھتے ہیں، اور اس میں اس طرح کی آیات اور احادیث لے کر آئیں گے جن سے یہ معلوم ہوگا کہ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکوٰۃ دینا، وعدہ وفائی کرنا اور پریشانیوں میں بھی صبر کرنا، یہ سب کے سب ایمان سے ہیں۔ یہ بتانے کے لیے امام بخاری یہ باب باندھ رہے ہیں۔ تو چونکہ وہ اپنے مذہب و مشرب پر، اپنے نظریے پر دلیل لانا چاہتے ہیں، ہم ان تمام کا جواب یہ دیں گے کہ یہ سب امور جو کہ آیات کریمہ میں بیان کیے گئے، احادیث طیبہ میں جن کو ایمان قرار دیا گیا، وہ سب نفس ایمان نہیں ہے، بلکہ وہ ایمان کامل کا یا تو جز ہے یا ایمان کامل کی علامت اور ثمرات ہیں۔ اب پڑھتے ہیں کہ امام بخاری نے باب و امور الایمان میں دو آیتیں ذکر کی ہیں جن آیتوں سے ان کا اسی مقصود پر استدلال کرنا ہے جو ہم نے ابھی آپ کے سامنے پیش کیا، اور اس کا جواب بھی آپ نے سن لیا ہے۔ اب ترجمہ لگاتے ہیں آیات کریمہ کا۔ پہلے باب امور الایمان، ایمان کے امور اور ایمان کے کاموں کا بیان کہ ایمان میں کون کون سے کام داخل ہیں ان کے اپنے مذہب کے مطابق۔ وقول اللہ عز و جل، اور اس بات کا باب کہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے۔ تو آیات کریمہ
अपने मुस्तदल पर पेश कर रहे हैं। फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, लैसल बिर्र अन तुवल्लु वुजूहकुम क़िबलल मशरिक वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्र मन आमना बिल्लाही इला क़ौलिही अल मुत्तकून। और दूसरी आयत करीमा पेश कर रहे हैं, कद अफलहल मुमिनून इला आखिर। हमको चाहिए कि ये आयत करीमा जो इमाम बुखारी ने आयत करीमा के जो टुकड़े यहाँ पर पेश कर दिए, हम वो पूरी आयत करीमा पढ़कर उसको समझा दें। अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान है, पूरी आयत करीमा इस तरीके से होगी। सूरह बकरा की जो आयत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, लैसल बिर्र अन तुवल्लु वुजूहकुम क़िबलल मशरिक वल मग़रिब। भलाई ये नहीं है कि तुम अपने चेहरों को मशरिक की जानिब और मग़रिब की जानिब फेरो, वलाकिन्नल बिर्र मन आमना बिल्लाही वल यौमिल आखिर। लेकिन भलाई ये है कि कोई अल्लाह पर ईमान लाए और आखिरत के दिन पर ईमान लाए, वल मलाइकति वल किताब वल नबीजीन और फ़रिश्तों पर ईमान लाए, किताबों पर ईमान लाए और तमाम नबियों को हक जाने नबियों पर ईमान लाए, व आतल माल अला हुब्बिही ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب और आतल माल अला हुब्बी, और अल्लाह की महब्बत में अल्लाह की रज़ा के लिए अपना माल अता करे, माल दे। किसे दे माल? ज़बिल क़ुरबा, अहले क़राबत को, वल यतामा और यतीमों को और मिस्कीनों को, वबन सबील और इबन सबील यानी मुसाफिरों को, वसाइलीन और मांगने वालों को, साइलों को, वफिर रिकाब और गर्दन छुड़ाने वालों को, और या गर्दन छुड़ाने में यानी किसी को आज़ाद करवा दे, व अकाम सलात व आत ज़कात और नमाज की पाबंदी करे, ज़कात दे, वल्मूफूना बिआहदिहिम इज़ा आहदू और अपना कौल पूरा करे जब वादा करे, जब अहद करे तो अपनी बात को पूरा करें, अपने वादे को पूरा करें, वस्साबिरीना फिल बअसा वद्दर्रा और सब्र वाले मुसीबत और सख्ती में, अलबासा मुसीबत और वर्रा सख्ती, सख्ती और मुसीबत में सब्र करने वाले, वहीनल बासी और बास के वक्त, बास से मुराद यहाँ पर जिहाद है, और जिहाद के वक्त, उलाइकल्लज़ीन सदकु यही हैं जिन्होंने अपनी बात सच्ची की, व उलाइकल हुमुल मुत्तकून और यही परहेजगार हैं। अब ये आयत करीमा आपने सुनी, उसका तर्जमा भी सुना, इमाम बुखारी का जो मकसद है वो भी आपने सुना। उनका मकसद ये है कि ईमान इस चीज़ का नाम है कि अल्लाह पर ईमान भी लाए, यानी तस्दीक का भी नाम है, और साथ ही साथ अल्लाह की राह में माल को खर्च करना, यतीमों पर माल को खर्च करना, मिस्कीनों को माल को खर्च करना, यानी मसारिफ़ सदक़ात, मसारिफ़ ज़कात हैं, उनमें ज़कात देना, इब्ने सबील मुसाफिर की मदद करना, मंगतों को देना, और किसी कोई ग़ुलाम है तो ग़ुलामी से उसको आज़ाद कराना, ये सारे काम, ये सब आमाल की कबील से हैं। और इन आमाल को क़ुरान पाक ने नेकी करार दिया। इसको, इससे इमाम बुखारी का इस्तदलाल इस बात पर है कि ये सब उमूर ईमान हैं और ईमान में ये सब के सब दाखिल हैं। हम कहेंगे ये सब के सब काम कमाल ईमान के तो जुज़ हैं, नफ्स ईमान के जुज़ नहीं हैं। दलाइल वही हैं
जो हम इससे पहले सबक में इस बात पर दलाइल कायम कर चुके हैं कि ईमान सिर्फ और सिर्फ तस्दीक़ कल्बी का नाम है और आमाल ईमान के हकीकत में दाखिल नहीं है। एक दूसरी आयत करीमा है, उसका मतलब समझने से पहले थोड़ी सी मैं वजाहत यहाँ पर एक दो लफ्ज़ों की कर दूँ। कुरान ने फरमाया लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम, नेकी ये नहीं है कि तुम अपना मुंह मशरिक या मगरिब की तरफ करो, वलाकिन्नल बिर्र मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वल मलाइका, लेकिन नेकी ये है कि कोई ईमान लाए अल्लाह और यौम आखिर और फरिश्तों पर इला आखिर। यहाँ पर जो फरमाया गया लाकिन्नल बिर्रा, लेकिन नेकी ये है, अब नेकी को नेकी तो एक अमल है, अमल को आगे बयान फरमाना चाहिए, लेकिन आगे फरमाया जा रहा है मन आमना बिल्ला, नेकी करने वाले को बयान किया जा रहा है। तो यहाँ पर असल इबारत क्या होगी, तो इसके बारे में असल इबारत के बारे में यहाँ पर ये फरमाया गया कि इमाम सेवे ने कहा कि मन आमना से पहले एक मुजाफ महजूफ है यानी बिर, तो असल इबारत होगी वलाकिन्नल बिर्रा बिर्रो मन आमना बिल्लाही वल यौमिल आखिर, नेकी तो वो है उस शख्स की नेकी, लेकिन नेकी तो उस शख्स की नेकी है जो अल्लाह पर ईमान लाए, यौम आखरत पर ईमान लाए और फरिश्तों पर ईमान लाए इला आखिर। तो यहाँ पर मन से पहले इमाम सेवे ने फरमाया लफ्ज़ बिर मुजाफ महजूफ है, और इमाम जज्जाज ने इसकी माना की तस्ही के लिए फरमाया कि यहाँ पर असल इबारत ये है कि यहाँ पर अलबिर से पहले जू महजूफ है यानी जू मुजाफ महजूफ है, और असल इबारत ये होगी वलाकिन्ना ज़ल बिर मन आमना बिल्लाह, लेकिन नेकी वाला तो वो है जो अल्लाह पर ईमान लाए। अब यहाँ पर एक बात और समझने की है, यहाँ पर एक सवाल ये भी है कि यहाँ फरमाया गया, एक रिवायत है हज़रत अबू ज़र गिफारी से कि हज़रत अबू ज़र गिफारी से एक साहिब ने ईमान के बारे में सवाल किया तो आपने ये आयत करीमा पढ़ दी लैसल बिर्रा ये इला आखिर, तो उन साहिब ने फौरन सवाल किया कि मैंने तो आपसे नेकी के बारे में सवाल किया था, मैंने आपसे ईमान के बारे में पूछा है नेकी के ईमान क्या है, ईमान के बारे में पूछा और आपने नेकी से जवाब दिया, आयत करीमा तिलावत कर दी। तो हज़रत अबू ज़र गिफारी रदियल्लाहु ताला अन्हों ने फरमाया एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए थे और उन्होंने भी ईमान के बारे में सवाल किया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही आयत करीमा पढ़ी जो मैंने आपके सामने पढ़ी, उन्होंने भी वही सवाल किया कि या रसूलल्लाह मैंने तो ईमान के बारे में पूछा और आपने जवाब में बिर और नेकी ये सब बयान फरमाया, ये आयत करीमा पढ़ी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस साइल को अपने करीब बुलाया, करीब किया, फिर नबी करीम ने इरशाद फरमाया मोमिन वो है जिसे नेकी करके खुशी हो और सवाब की उम्मीद रखे, अगर गुनाह हो जाए तो उससे रंजीदा हो और उसकी सज़ा से डरे, ये सरकार ने फरमा दिया। अब देखिए इस आयते करीमा से इमाम बुखारी का जो मकसूद था वो आपने समझ लिया और हमने उसका जवाब भी ज़िक्र कर दिया। अब इस आयते करीमा को इमाम बुखारी ने क्यों पेश किया, तो आपने समझ लिया कि आयते करीमा की तफसीर में मैंने आपको बताया कि इमाम
اب حضرت ابو ذر غفاری سے ایمان کے بارے میں سوال ہوا تو جواب میں انہوں نے یہ آیت کریمہ پڑھی۔ تو امام بخاری کا استدلال اس سے اسی بات پر ہے کہ دیکھیے ایمان کے بارے میں سوال ہوا تھا اور جواب میں یہ آیت کریمہ پڑھنا یہ دلیل ہے اس بات کی یہ سارے امور ایمان سے ہیں۔ اب مقصود سمجھ میں آ گیا۔ اب امام بخاری کے اس باب کے باندھنے سے فرقہ مرجیہ کا بھی رد ہو جاتا ہے، ایسی خوارج کا بھی رد ہو جاتا ہے، ایسی ہی معتزلہ کا بھی رد ہو جاتا ہے۔ فرقہ مرجیہ جو کہ مرجیہ، فرقہ مرجیہ وہ فرقہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ ایمان قول کا نام ہے، اگر کسی شخص نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیا تو اب اس کو کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ پڑھ لینا ہی اس کے لیے بخشش کے لیے کافی ہے۔ تو فرقہ مرجیہ جو ہے، مرجیہ بھی پڑھتے ہیں بلکہ میری نظر میں تو اس کو مرجیہ اگر پڑھا جائے تو بہتر ہے، مرجیہ باب ارجاء ارجاء سے، چونکہ یہ امید بندھا دیتا ہے یہ فرقہ کہ صرف عمل، صرف قول کر لو، شہادت دے دو، اس کے بعد کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں۔ اب اگر کوئی آدمی گناہ بھی کرتا ہے تو اس فرقے کا نظریہ یہ ہے کہ اب ایمان لانے کے بعد یہ آدمی کو کوئی بھی معصیت نقصان نہیں دے گی۔ امام بخاری نے یہ آیت کریمہ اور یہ باب باندھ کر، یہ آیت کریمہ ذکر کر کے اشارہ فرما دیا اس بات کی طرف کہ یہ سارے امور ایمان سے ہیں، لہذا اگر کوئی یہ کہے ایمان صرف قول کا نام ہے تو وہ غلط کہتا ہے۔ تو امام بخاری کا مقصود فرقہ مرجعہ کی تکذیب کرنا ہے، اس کی تردید کرنا ہے۔ ایسے ہی یہاں پر ایک فرقہ اور ہے، فرقہ خوارج، فرقہ خارجیہ۔ فرقہ خوارج، خوارج کا قول یہ ہے کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ایمان سے خارج ہو جاتا ہے، بلکہ علامہ سعد الدین طفتازانی علیہ الرحمۃ والرضوان نے تو یہ تک ذکر فرمایا ہے کہ خوارج کا تو یہ خیال ہے کہ اگر کوئی آدمی گناہ صغیرہ بھی کر لے تب بھی وہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو اس فرقے کا بھی رد ہو گیا، کیوں؟ اس لیے کہ یہ امور ایمان سے ہیں۔ امام بخاری نے یہ درس دیا کہ اعمال صالحہ کرنا اور گناہوں سے بچنا یہ امور ایمان سے ہیں، نفس ایمان سے نہیں ہے، بلکہ ایمان یہ اگر کسی نے ترک بھی کر دیے تب بھی اس کا ایمان باقی رہتا ہے۔ تو اب وہ شخص کافر نہیں ہوتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ خوارج اپنے اس قول کی بنا پر ہی ایمان سے خارج ہو گئے۔ دوسرے جو بھی وجوہات ہیں ان کے ایمان سے خارج ہونے کے، وہ الگ، وہ اپنے اس قول کی بنا پر ہی خارج ہو جائیں گے۔ کتنے ہر دن کتنے گناہ ان سے ہوتے ہیں، تو وہ گناہ کرنے کی بنا پر، وہ تو اپنے قول کی بنا پر ہی ایمان سے خارج ہو گئے۔ یہاں پر ایک اور فرقہ ہے جو کہ فرقہ معتزلہ ہے۔ فرقہ معتزلہ کا کہنا یہ ہے کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب نہ ہی مومن رہتا ہے نہ ہی کافر ہوتا ہے، وہ منزلہ بین المنزلتین کا قائل ہے۔ وہ کہتا ہے ایمان و کفر کے بیچ ایک درجہ ہے کہ گناہ کبیرہ کرنے والا آدمی نہ مومن رہتا ہے نہ کافر ہوتا ہے۔ مومن اس لیے نہیں رہتا کہ ان کے نزدیک اعمال ایمان کا جز ہیں، تو ایک جز فوت ہو گیا اس لیے ایمان ختم ہو گیا، اور کافر اس لیے نہیں ہوتا کہ تکفیر کے لیے وہ کہتے ہیں تکذیب ضروری ہے۔ اگر یہاں پر تکذیب بھی اس نے نہیں کی ہے
इसलिए उनके नज़दीक वो मोमिन नहीं रहता। हम कहेंगे जनाब, ईमान व कुफ्र के दरमियान जो तुम एक दर्जा बयान करते हो, तो उस आदमी का हुक्म बयान कर दो कि जिस आदमी ने गुनाह किया तो क्या वो मुसलमान होगा या नहीं होगा। जाहिर बात है, अगर मुसलमान नहीं है तो उसका हुक्म बयान कर दो कि वो उसका क्या हुक्म है। हुक्म बयान कर दो कि जाहिर बात है ईमान वाला तो जन्नती है, जन्नत में उसका उसको सवाब मिलेगा, और कुफ्र वाला आदमी जहन्नमी है। कुरान और अहादीस से यही साबित है। तो अब आप वो आदमी जिसको आप कह रहे हो कि ना वो काफिर है ना मोमिन है, उसका हुक्म बयान कर दो, तो हुक्म भी नहीं बताते। तो इससे भी समझ में आ जाता है कि मुतज़िला का ये कौल फासिल है। इस जगह पर अहले सुन्नत व जमात, अशाइरा और मातुरीदिया का कौल ये है कि गुनाहे कबीरा करने वाला आदमी, चूँकि हमारे नज़दीक अहले सुन्नत व जमात के नज़दीक आमाल ईमान का जुज ही नहीं है, अशायरा के नज़दीक आमाल ईमान में दाखिल ही नहीं, लिहाजा किसी ने बदअमली का अगर कर दी और अमल साले को तर्क कर दिया तो वो ईमान से खारिज नहीं होता। जब ईमान से खारिज भी नहीं होता और ना ही कुफ्र में दाखिल होता है, ठीक है। बाकी तफसील हम इससे पहले बयान भी कर चुके हैं, लेकिन हम एक दलील तो कम से कम यहाँ पर इस बात पर पेश कर दे कि गुनाहे कबीरा करने वाला आदमी, अमले साले को तर्क करने वाला आदमी ईमान से खारिज नहीं होता है, कम से कम एक दलील तो यहाँ पर भी जिक्र कर दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, अगर मोमिनों के दो गिरोह आपस में क़िताल करें तो उनके दरमियान सुलह करा दो। अब इस आयत करीमा में देखो कि एक दूसरी हदीस पाक में नबी करीम, एक हदीस पाक में नबी करीम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन से क़िताल करना ये गुनाह कबीरा है। बल्कि सरकार ने तो फरमाया, जिस हदीस का मतलब ये है क़ितालुल मोमिन कुफ्रुन, तो वहाँ पर मुहद्दिसीन ने फरमाया मोमिन को मोमिन समझ के कत्ल करना ये कुफ्र है, और अगर मोमिन को मोमिन समझ कर नहीं बगर और इसके अलावा दूसरे अपने जाती और कुछ दीगर मामलात की बिना पर अगर क़िताल कर रहा है तो ये गुनाह कबीरा होगा, कुफ्र नहीं होगा। तो अब इससे ये समझ में आया कि मोमिन के साथ किताल करना कम से कम गुनाह कबीरा तो है ही, और जब गुनाह कबीरा है तो गुनाह कबीरा करने वाले को कुरान मोमिन कह रहा है। ऐसे दो गिरोह मोमिनों के जो आपस में किताल करें, कुरान कह रहा है وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا, तो आपस में क़िताल करने वालों को कुरान मोमिन कह रहा है। तो इससे क्या पता चला? इससे ये पता चला कि गुनाह कबीरा करना ये ईमान से खारिज नहीं करता और कुफ्र में दाखिल नहीं करता, लिहाजा इन फ़िरक़ों का कहना वो गलत है। अब इस आयत करीमा का शान नुज़ूल भी सुन लीजिए। आयत करीमा में दर हकीकत खिताब है यहूदियों से और नसारा से। मामला ये है कि यहूदी बैतुल मक़दिस के मगरिब की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे और नसारा बैतुल मक़दिस के मशरिक़ की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे। जब तहवील क़िबला का हुक्म नाजिल हुआ तो इन लोगों ने तहवील क़िबला के मामले में बड़ी बड़ी बातें कहीं, बड़ी बड़ी बातें बनाईं, और दोनों में से हर एक ये कहता कि असल नेकी तो हमारे क़िबला की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ना है। तो इनकी तर्दीद के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत करीमा नाजिल फरमाई, लैसल बिर्रा अं तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक वल मग़रिब। अब ये नेकी सिर्फ नहीं, ये नेकी नहीं है कि तुम अपने चेहरों को मशरिक और मगरिब के जानिब फेरो, बल्कि नेकी ये है
और नेकी करने वाला वो शख्स है जो अल्लाह उसके रसूल पर अब ईमान लाए। अब तुम्हारे अदियान मंसूख हो चुके हैं, अब नबी आखिरुज़्ज़मां पर तुम पर ईमान लाना लाजिम है। जब तक तुम ईमान नहीं लाओगे तो हज़ार तुम मशरिक़ और बैतुल मक़दिस के मशरिक़ और मगरिब की तरफ नमाज मुंह करके नमाज पढ़ते रहो, ये नेकी नहीं है। ये आयत करीमा पहली हुई। अब दूसरी आयत करीमा की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी आयत करीमा में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, مؤمن कामयाब हो गए, मोमिन मुराद को पहुंच गए, जो अपनी नमाज में गिड़गिड़ाते हैं, गिरियो जारी करते हैं। والذين هم عن اللغو معرضون, और वो जो किसी बेहुदा बात की तरफ इल्तिफात नहीं करते और उससे बेरुखी कर लेते हैं। और फरमाया, वल्लज़ीन हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, और वो लोग जो ज़कात का काम अंजाम देते हैं, ज़कात को अदा करते हैं। वल्लज़ीन हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, और वो लोग जो अपनी शर्मगाहों की मुहाफ़ज़त करते हैं और बेमहल में उनका इस्तेमाल नहीं करते। इल्ला अला अज़्वाजिहिम, सिवाय अपने शौहर और बीवियों पर। औ मा मलकत अईमानुहुम, या अपनी बांदियों का, यानी अपनी फुरूज की मुहाफ़ज़त करना ये तमाम लोगों पर लाजिम है, चाहे मर्द हो या औरत, सिवाय अपनी बीवी और अपने शौहरों पर। मर्द अपनी बीवियों पर या और औरतें अपने शौहरों पर, उनसे अपने फुरूज की मुहाफ़ज़त ना करें, बल्कि ये तो खिलाफ़े कयास, खिलाफ़े अक्ल, बीवियों और शौहरों के लिए एक दूसरे की शर्मगाहों का इस्तेमाल करना और लुत्फ़ अंदोज़ होना अफ़ज़ाइश नस्ल इंसानी के लिए, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। औ मा मलकत ऐमानुहुम, और या वो बांदियाँ जिनके उनके हाथ मालिक हैं। फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, क्योंकि ये इन लोगों पर कोई परेशानी नहीं है, कोई मलामत नहीं है। फ़मन इब्तगा वरा ज़ालिका फ़ऊलाइका हुमुल आदून, तो जो शख्स इसके अलावा ख्वाहिश रखे तो वो तो हद से तजावुज़ करने वाले हैं, यानी जो अपनी शर्मगाहों को अपनी बीवियों और अपने शौहरों के अलावा दूसरी जगह पर मुहाफ़ज़त नहीं करते तो वो हद से बढ़ने वाले हैं। वल्लज़ीन हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, और वो लोग जो अपनी अमानतों की भी मुहाफ़ज़त करते हैं और अपने वादों की भी निगहदाश्त रखते हैं। वल्लज़ीन हुम अला सलावातिहिम युहाफ़िज़ून, और जो अपनी नमाज़ों की पाबंदी करते हैं। तो ये तमाम उमूर इमाम बुखारी का मकसूद है, ये सारे आमाल हैं, और ये सारे आमाल ये ईमान से हैं, क्योंकि क़ुरान ने फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून, ईमान लाने वाले कामयाब हो गए, मुराद को पहुंच गए। अब वो ईमान लाने वाले हैं कौन? तो अब उसी से ईमान लाने से, ज़ाहिर बात है ईमान लाने वाले ईमान के बिना पर मुराद को पहुंचे, ईमान लाने की वजह से। क्यों? इसलिए कि अलमुमिनून सेगे मुश्तक है, और सेगे मुश्तक पर हुक्म जो लगता है वहाँ पर माखज़े इश्तिकाक वो इल्लत बनता है। अब यहाँ पर कामयाबी का हुक्म है किस पर? मोमिनून के लिए, तो मोमिनून सेगे मुश्तक है, तो इस पर कामयाबी का हुक्म लगाना ये बताएगा कि इल्लत के यहाँ पर माखज़े इश्तिकाक यानी ईमान, ये इल्लत फलाह है, कामयाबी की इल्लत है। तो अब जब ईमान कामयाबी की इल्लत होना ये समझ में आ गया, तो अब ईमान वालों
का ज़िक्र कुरान ने आगे फरमाया कि वो कामयाब क्यों हुए, तो फरमाया अल्लदीना हुम फी सलातिहिम खाशिउन, सारे आमाल का ज़िक्र हो गया। तो इमाम बुखारी इससे इस्तदलाल लाते हैं इस बात पर कि ये सारे आमाल ईमान हैं। हम कहेंगे ये सारे आमाल ईमान नहीं हैं बल्कि ईमान के समरात हैं और अलामात ईमान हैं, या ये कहेंगे ये ईमान कामिल का जुज है, नफ्स ईमान तो बसीत है। अब ये आयत करीमा हो गई। अब आगे इमाम बुखारी इसी बात पर इस्तदलाल लाने के लिए, जो उनका मकसूद हमने वाज़े कर दिया, उस पर इस्तदलाल लाने के लिए इमाम बुखारी अलैहि रहमतु व रिज़वान एक हदीस भी ज़िक्र करते हैं। फरमाते हैं हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न मुहम्मद अल-जुअफी قال حدثنا ابو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله ابن دينار عن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الايمان بضع وستون شعبه والحياء شعبه من الايمان। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को जिक्र करते हैं। फरमाते हैं हमसे हदीस बयान की अब्दुल्लाह इब्ने मोहम्मद जुअफी ने, उन्होंने कहा हमसे हदीस बयान की अबू आमिर अकदी ने, उन्होंने कहा हमसे हदीस बयान की सुलेमान इब्ने बिलाल ने, वो रिवायत करते हैं अब्दुल्लाह इब्ने दीनार से, वो रिवायत करते हैं अबू सालिह से, वो रिवायत करते हैं अब हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से, अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं नबी करीम अलैहि तहियतु व तस्लीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, काल सरकार ने इरशाद फरमाया अल ईमानु बिदउन व सित्तून शुअबा, ईमान के 60 और कुछ शुअबे हैं, वल हया शुअबतु मिनल ईमान, और हया भी ईमान का एक हिस्सा और शोबा है। अब इस हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल ईमानु बिदउन व सित्तून शुअबा, ईमान के 60 और कुछ शोबे हैं। बिदउन के बारे में कुछ मुफस्सरीन किराम ने फरमाया कि बिदउन का माना होता है 3 से 10 तक, यानी बिदउन से मुराद 3 से 10 तक के अफराद मुराद होते हैं। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि कम से कम 3 तो होंगे ही, तो अब इसका मतलब कम से कम अगर 3 मुराद लें तो कम से कम ईमान के 63 शोबे हो गए। अब यहाँ पर 63 शोबों का जिक्र है। और एक दूसरी हदीस है जिसको इमाम नसाई ने किताबुल ईमान में जिक्र फरमाया, उस हदीस में है, उसके अल्फाज हैं अल ईमानु बिदउन व सबउन शुअबा अफ़दलुहा ला इलाहा इल्लल्लाह व औदउहा इमातुल अज़ा अनित तरीक, किसी रिवायत में है व अदनाहा इमातुल अज़ा अनित तरीक। मुख्तलिफ रिवायतों में अल्फाज बदले हुए हैं लेकिन माना सबका एक है। मतलब ये है इस हदीस पाक का जो इमाम नसाई ने जिक्र की कि अल ईमान बिदउन व सबउन शुअबा, ईमान के 70 और कुछ शोबे हैं। और मैंने बताया बिदउन कम से कम 3 पर तो बोला ही जाएगा, तो हमारे उलमा ने फरमाया ईमान के 73 हिस्से हैं, 73 शोबे हैं। अफ़ज़लुहा, सबसे आला और अफजल ला इलाहा इल्लल्लाह है, और सबसे अदना और औदा, और सबसे निचला दर्जा इमातुल अज़ा अनित तरीक है। हमारे अइम्मे किराम ने फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर आला और अदना दर्जे को ज़िक्र फरमा दिया, और इसके बीच जितने दर्जे हैं, जितने शुअबे हैं, उन तमाम शुअबों को अगर तफसील से इल्म ना भी हो पाए तब भी उन तमाम शुअबों पर इजमालन ईमान लाना ये लाजिम है, और एतिकाद रखे कि नबी करीम ने जो भी शुअबे बयान फरमाए या शुअबे जो भी इनके बीच में हैं
और नबी करीम ने यहाँ पर बयान नहीं फरमाए हैं, लेकिन जो भी शोबे हैं वो तमाम शोबे हक हैं। अब यहाँ पर ये हदीस पाक आपने सुनी, तर्जमा भी सुना। इस हदीस पाक से भी इमाम बुखारी का मकसद है कि सरकार ने ईमान के 63 या 73 शोबे बयान फरमाए, और उन शोबों को अगर हम तफसील से बयान करना चाहें तो हम बयान कर सकते हैं, लेकिन हम इजमालन आपसे इतना सिर्फ ज़िक्र कर देते हैं कि जो 73 शोबे हैं बेटा, उन 73 शोबों की हमारे अइम्मा ने 3 किस्में कर दी हैं, उनको 3 किस्मों पर मुनकसिम कर दिया है। एक तो किस्म वो है जिनका ताल्लुक एतकादियात से है, और हमारे अइम्मा ने बिलखुसूस अल्लामा ऐनी, अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी अलैहि रहमतु व रिज़वान ने यह बयान फरमा दिया कि एतकादियात से जो मुतालिक शोबे हैं वो 30 शोबे हैं, और उन्होंने तफसील से उन 30 शोबों को भी बयान किया है। और दूसरी किस्म फरमाया कि जो सरकार ने 73 शोबे ज़िक्र किए हैं, उनमें से दूसरी किस्म जो शोबों को जो 3 किस्मों में मुनकसिम किया, वो दूसरी किस्म जो है वो लिसानियात की कबील से है, यानी जिन उमूर का ताल्लुक ज़बान से है। और फरमाया कि उनके 7 शोबे हैं, 30 शोबे एतकादियात से मुतालिक बयान किए, और 7 शोबे लिसानियात यानी ज़बान से जिनका ताल्लुक है उनसे मुतालिक 7 शोबे बयान किए, ये कुल 37 शोबे हो गए। और तीसरी किस्म बयान फरमाई तो फरमाया कि तीसरी किस्म वो उमूर हैं जिनका ताल्लुक बदन से है, यानी जिनको बदनियात कहें, और बदनियात के जो शोबे हैं उसको भी 3 किस्मों पर मुनकसिम कर दिया है। पहली तो किस्म ये कि आयान के साथ ख़ास है, और आयान यानी जिनका वजूद नफ्सुल अम्र के अंदर हमें दिखता है, जिनका सबूत होता है, जो गैर के ताबे अपने महल में नहीं होते, तो ऐसे भी कुछ उमूर हैं। तो इमाम अल्लामा ऐनी अलैहि रहमतु व रिज़वान ने ऐसे 16 शोबे बयान फरमाए। और उसके बाद उन्होंने फिर और 2 किस्में बयान की, और फरमाया दूसरी किस्म ये कि इत्तिबा के साथ ख़ास, जिन यानी वो उमूर जिनका ताल्लुक इत्तिबा से है, और उसके 6 शोबे बयान किए। तो 16 और 6 तो ये हो गए 22 शोबे। और फिर तीसरी किस्म उन्होंने बयान फरमाई कि और फरमाया कि कुछ शोबे वो हैं जी ये जिनका ताल्लुक आम लोगों से है, और उसमें 18 शोबे बयान किए। तो 18 शोबे ये हो गए, और 22 वो थे, तो 22 और 18 ये हो गए 40 शोबे। और इससे पहले हम 37 शोबे बयान कर चुके, तो इसका मतलब ये हुआ कि कुल 77 शोबे हो गए, अल्लामा ऐनी के बयान के मुताबिक 77 शोबे हैं। अब ये मतलब हुआ कि ईमान के 70 और कुछ शोबे हैं, तो अब इमाम अल्लामा ऐनी के बयान के मुताबिक बिदउन का माना गोया के यहाँ पर 7 हो जाएगा। और बाज़ अइम्मा ने उन्हीं में से 4 को कम किया, तो उन्होंने 73 शोबे बयान फरमाए। हम तफसील में अब नहीं जाएंगे, क्योंकि अगर सारे 73 शोबे गिनाने लगे, उम्दतुल क़ारी के हवाले से हम बयान करने लगे, तो कई हो सकता है एक आध घंटा भी लग जाए, इसलिए हम तफसील में नहीं जाएंगे। अब ये हदीस पाक आप लोगों ने पढ़ी, उसके बाद इमाम बुखारी एक और बाब बांधते हैं, फरमाते हैं बाबुन अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही। ये बाब है इस बयान में कि मुस्लिम वो है जिसके ज़बान से और जिसके हाथ से मुसलमान महफूज रहें। इमाम बुखारी का इस बाब के बांधने से और उसमें जो हदीस ज़िक्र कर रहे हैं
उससे मकसूद इमाम बुखारी का वही है कि इमाम बुखारी ने फरमाया कि इस्तदलाल फरमाया इस बात पर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान उसको करार दिया जिसकी ज़बान से और हाथ से मुसलमान महफूज रहें, और महफूज रहना ये बेटा एक अमल है, और महफूज ना रहना ये भी एक अमल है। तो अब इससे इमाम बुखारी का मकसूद ये है कि अमल वो इस्लाम और ईमान में दाखिल है। हम कहेंगे जवाब में कि यहाँ पर नफ्स ईमान और नफ्स इस्लाम नहीं बल्कि कमाल ईमान का ये जुज़ है, और अल मुस्लिमों से मुराद यहाँ पर कामिल मुसलमान है, ना कि नफ्स मुसलमान। तो हमारे मज़हब के मुताबिक इसका तर्जमा होगा कि ये बाब है इस बयान में अल मुस्लिमो मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि कामिल मुसलमान वो है जिसकी ज़बान से और हाथ से मुसलमान महफूज रहें। अब अगर आप यहाँ पर बाबुन की तरकीब करना चाहें तो बेटा यहाँ पर तीनों वज जायज़ हैं। एक तो ये कि आप कहें हाजा बाबुन, यानी मुब्तदा महजूब मान लें, ठीक है, और यानी मुब्तदा महजूब मान लिया, उसकी खबर आपने बाबुन को बना दिया। और एक सूरत यह है कि हाजा बाबुल मुस्लिम, हाजा बाबु अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, तो ऐसी सूरत में आप कोई एराब ना पढ़े, हाजा बाबू ये भी कह सकते हैं आप। और एक सूरत यह है कि यहाँ पर खबर महजूफ हो और ये मुब्तदा हो और असल इबारत हो बाबू बाबू बाबुल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही हाजा, ये भी कह सकते हैं। अब हदीस पाक इसके बारे में पढ़ लेते हैं। हद्दसना आदम इब्न अबी इयास قال حدثنا شعبة عن عبد الله ابن ابي الصفري واسماعيل عن الشعبي عن عبد الله ابن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه। امام بخاری فرماتے ہیں हमसे हदीस बयान की आदम इब्ने अबी इयास ने, उन्होंने फरमाया हमसे हदीस बयान की शुअबा ने, उन्होंने वो रिवायत करते हैं अब्दुल्ला इब्ने अबी सफ़र और इस्माईल से, और ये दोनों लोग रिवायत करते हैं हज़रत इमाम शाबी से, वो रिवायत करते हैं अब्दुल्ला इब्ने अम्र से, वो रिवायत करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। सरकार ने फरमाया अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही वल मुहाजिरु मन हजरा मा नहल्लाहु अन, मुसलमान कामिल मुसलमान वो है जिसके ज़बान से और जिसके हाथ से मुसलमान महफूज रहे। वल मुहाजिरु मन हजरा मा नहल्लाहु अन, और मुहाजिर कामिल मुहाजिर वो है, सच हकीकत में मुहाजिर तो वो है जिसने वो सब काम छोड़ दिए जिनसे अल्लाह ने मना फरमा दिया है। अब इस आयते इस हदीस पाक के अल्फाज पर गौर करिए। नबी करीम फरमाते हैं अल मुस्लिमो मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, यहाँ पर लिसान और यद दो का जिक्र किया, ये आदत के तौर पर है, क्योंकि आम तौर से दूसरे को सताना, दूसरे को तकलीफ पहुंचाना दो तरीके से ही होता है, या तो हाथ से आदमी तकलीफ पहुंचाता है या ज़बान से तकलीफ पहुंचाता है। तो ये आदत के तौर पर है, आप ये इससे ना समझ लें कि किसी की ज़बान और हाथ से मुसलमान महफूज रहे तो वो कामिल मुसलमान हो जाएगा और उसके अलावा दीगर तमाम तर गुनाह करता रहे, दूसरी तरीके से सताता रहे, दूसरे का माल हड़प जाए,
दूसरे के माल को बर्बाद कर दे, दूसरे को कुछ और काम कर दे जिसकी वजह से वो दूसरा आदमी मुसलमान परेशान हो। नहीं नहीं, इसमें सारे वो उमूर दाखिल हैं जिससे भी इस एक मुसलमान को तकलीफ पहुंचे, चाहे वो आपका अमल हो, चाहे वो आपकी जबान हो, चाहे वो आपके पैर हों, चाहे वो आपके हाथ हों, चाहे आपकी आंखें ही क्यों ना हो, जिससे भी मुसलमान को तकलीफ पहुंच रही है, तो अब ऐसा तकलीफ पहुंचाने वाला कामिल मुसलमान नहीं होगा। ऐसे ही इससे मुराद ये नहीं है कि सिर्फ इन्हीं से, बल्कि जहां पर सरकार ने मौका ये देखा कि लोग अपनी जबान से, अपने हाथ से लोगों को तकलीफ पहुंचा रहे हैं, तो सरकार ने सिर्फ हाथ और जबान से महफूज रहने को कामिल इस्लाम करार दिया। तो ये मवाजे और महल और लोगों के एतबार से मुख्तलिफ हो सकता है। मसलन कहीं पर लोग खाना खिलाने में बखील हैं, तो वहाँ पर सरकार ने फरमाया कि बेहतर इस्लाम ये है कि तुम गरीबों को खाना खिलाओ, प्यासे को पानी पिलाओ। कहीं पर अगर लोगों के अंदर जिहाद से कमज़ोरी महसूस की तो फरमाया कि बेहतर इस्लाम ये है कि अल्लाह के राह में जिहाद करो। तो मवाक़े, मवाज़े, महल और लोगों की ज़वात के एतबार से अलग अलग ये ईमान कमाल ईमान हो सकता है। लिहाजा ये ना समझा जाए कि सिर्फ यही कमाल ईमान है और जिसने अपनी ज़बान और हाथ से मुसलमान को महफूज रखा और दीगर तमाम गुनाह का मुर्तकिब होता रहा तो वो कामिल मोमिन हो जाए, ये ना समझा जाए। इस हदीस पाक के अंदर लिसान को सरकार ने यद पर मुकद्दम फरमाया, इससे एक इस बात की तरफ इशारा है कि जबान से तकलीफ पहुंचाना हाथ के बनिस्बत ज़्यादा होती है। बेटा, हाथ से आप तकलीफ उसी को पहुंचा सकते हो जो आपके सामने हो, आपके सामने मौजूद हो, लेकिन जबान से तकलीफ आप सामने वाले को भी पहुंचा सकते हो। जबान से तकलीफ जो आपके सामने नहीं है, पीठ पीछे है, उस आदमी को भी तकलीफ पहुंचा सकते हो, जो आप हाजिर ही नहीं है, गायब है, उसको भी तकलीफ पहुंचा सकते हो। जबान से तो तकलीफ आप सिर्फ उसको, हाथ से तकलीफ तो सिर्फ उसको पहुंचा सकते हो जो जिंदा हो, जबान से तकलीफ उसको भी पहुंचा सकते हो बेटा जो मर चुका हो, इंतकाल कर गया हो, उसको भी जबान से तकलीफ पहुंचा सकते हो। इसका मतलब ये हुआ जबान की तकलीफ बहुत ज़्यादा है बमुकाबिल हाथ के। इसलिए नबी करीम अलैहि तहियतु व तस्लीम ने लिसान को यद पर मुकद्दम फरमाया। अब अगला जुमला देख लेते हैं। वल मुहाजिरु मन हजरा मा नहल्लाहु अन, मुहाजिर वो है जिसने उसको छोड़ दिया जिसने अल्लाह जो जिससे अल्लाह ने मना फरमाया, यानी मनहियात शरिया को जिसने छोड़ दिया, वो है मुहाजिर। क्या इससे आप इससे ये ना समझें कि मनहियात शरिया को छोड़ने से ये मुहाजिर शरई हो जाएगा? नहीं, ये नहीं। असल में हदीस पाक का महल देखिए, हदीस पाक सरकार ने ये अल्फाज मुबारक कब फरमाए थे, असल में पस मंज़र समझना पड़ेगा। पस मंज़र हमारे मुहद्दिसीन ने दो बताए हैं। एक तो ये बताया, चूँकि आप जानते हैं कि एक हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला हिजरत बादल फतह, फतह मक्का के बाद हिजरत नहीं है। तो फतह मक्का के बाद हिजरत करना ममनू हो गया था। अब जो मुसलमान फतह मक्का के बाद ईमान लेकर आए, तो जब उन्होंने मदीने तय्यबा की जानिब हिजरत की फजीलत को सुना तो उनको एहसास होता था और ज़बान से, और वो ये तमन्ना करते थे, काश हम फतह मक्का से पहले ईमान लेकर आ जाते और हमको भी मदीने तय्यबा की जानिब हिजरत का सवाब मिल जाता। तो ऐसे लोगों की दिलजोई के लिए
نبی کریم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم فتح مکہ کے بعد ایمان لے کر آئے ہو جبکہ ہجرت نہیں کی جا رہی ہے لیکن تمہاری آرزو ہے کاش پہلے ایمان لے کر آتے، تو نبی کریم نے فرمایا کہ اب اس کی آپ آرزو ایسی مت کرو، تمہاری اچھی نیت ہے، اللہ تمہاری اچھی نیت پر تم کو ثواب دے دے گا، اب تمہارے لیے تم پر ذمہ داری یہ ہے کہ تم منہیات شرعیہ سے رکے رہو، منہیات شرعیہ سے رکے رہو گے اور تمہاری جو نیت اچھی نیت ہے اللہ رب العزت اب منہیات شرعیہ سے رکنے کے ذریعے سے اللہ رب العزت تمہاری خلوص نیت اور حسن نیت پر ہجرت کا ثواب عطا فرما دے گا، یہ مراد ہے۔ اور ایک یہ بھی ہمارے محدثین نے اس کا پس منظر بیان فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کو اس حدیث پاک کے اندر تلقین فرمائی ہے کہ مہاجرین جو مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کی جانب ہجرت کر کے تشریف لے گئے، ہجرت کر کے پہنچ گئے، تو ان کو تلقین سرکار نے فرمائی کہ صرف مدینہ طیبہ کے یہاں مدینہ طیبہ میں آ جانا صرف یہی آپ کی کامیابی کا باعث نہیں ہے، یہ بھی باعث ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کے ساتھ ساتھ منہیات شرعیہ سے رکا رہنا یہ ہے کمال ہجرت۔ تو یہاں پر کمال ہجرت کو سرکار نے فرمایا اور ان سے فرمایا کہ تم ہجرت کر کے آئے ہو، تمہاری ہجرت تو ہو گئی لیکن اس ہجرت کا کمال تب ہے جبکہ تم منہیات شرعیہ سے رکے رہو۔ تو یہ حدیث پاک کی ہم نے توجیہ کر دی ہے اور ہم نے وضاحت بھی کر دی ہے۔ امام بخاری علیہ الرحمۃ والرضوان نے اس حدیث کے بعد دو تعلیقات ذکر کی، ایک تعلیق ذکر کی، فرمایا قال ابو عبد اللہ وقال ابو معاویہ حدثنا داؤد بن ابی ہند عن عامر قال سمعت عبد اللہ بن عمر یحدث عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام بخاری فرماتے کہ ابو عبد اللہ نے کہا اور ابو معاویہ نے کہا کہ ہم سے حدیث بیان کی داؤد ابن ابی ہند نے، وہ روایت کرتے ہیں عامر سے، انہوں نے کہا میں نے عبداللہ ابن عمر کو بیان کرتے ہوئے سنا، وہ روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو اب امام بخاری نے وہی حدیث جو ماقبل میں گزری اسی کی مزید ایک یہ سند ذکر فرما دی، ایسی ایک دوسری سند ذکر کی ہے امام بخاری نے، فرمایا وقال عبد الاعلی عن داؤد عن عامر عن عبد اللہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی عبد الاعلی نے روایت کرتے ہوئے کہا داؤد سے، وہ روایت کرتے ہیں عامر سے، وہ روایت کرتے ہیں عبد اللہ سے، وہ روایت کرتے ہیں عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اب اس سند میں عن عبد اللہ آیا تو امام بخاری یہ بتانا چاہتے ہیں کہ کسی سند میں عبداللہ ابن عمر ہے اور کسی سند میں صرف عبداللہ ہے، مراد وہی ہیں عبداللہ ابن عمر۔ امام بخاری علیہ الرحمۃ والرضوان نے اسی حدیث کی جو ماقبل میں حدیث گزری اسی کی مزید دو سندیں یہاں پر تعلیق کے طور پر ذکر کر دی، اس سے اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ یہ حدیث متعدد روایتوں سے مروی ہے اور جن روایتوں میں ناموں کے اعتبار سے، راویوں کے اعتبار سے فرق بھی ہے۔ تو ایک حدیث متعدد روات سے، متعدد سندوں سے اگر مروی ہو جاتی ہے، وہ حدیث اگرچہ ضعیف ہی کیوں نہ ہو لیکن تعدد طرق کی بنا پر اب وہ حدیث قوت کو پہنچ جاتی ہے، یہ مقصود ہے امام بخاری کا یہ اور دو سندوں کو پیش کرنے سے۔